जरा कल्पना की जाए एक ऐसी झील की जहाँ का पानी अमोनिया जितना तेज है। मतलब एक ऐसा पानी जो किसी भी आम जीव की त्वचा को जला सकता है। हाँ, और फिर भी वो लाखों पक्षियों का बहुत ही सुरक्षित घर है। बिल्कुल। या फिर एक ऐसा झरना जहाँ गिरते पानी के ठीक पीछे चट्टानों के बीच एक आग जल रही है और वो आग कभी बुझती ही नहीं। हाँ, ये सुनने में किसी विज्ञान कथा या किसी फैंटेसी फिल्म का सीन लगता है। ऐसे ही अवास्तविक और अजीबोगरीब परिदृश्यों का गहराई से विश्लेषण करेंगे। और ये वो जगहें हैं जो मतलब भौतिकी और रसायन विज्ञान के हर सामान्य नियम को तोड़ती हुई नजर आती हैं। हाँ, प्रकृति की विद्रोही जगह जहाँ जाना ही इंसानी साहस की परीक्षा लेने जैसा है। मैं तो इस विषय को लेके बहुत ही उत्साहित हूँ। और मुझे लगता है कि शुरुआत हमें सन्नाटे से करनी चाहिए। सन्नाटा, हाँ, ये एक बहुत ही दिलचस्प शुरुआत है। आमतौर पर जब कोई इंसान किसी घने जंगल में कदम रखता है तो वहाँ की शांति एक अजीब सा सुकून देती है। पत्तों की सरसराहट होती है, पक्षियों की आवाजें होती हैं। हाँ, वो सब एक तरह से ध्यान लगाने जैसा महसूस होता है। बिल्कुल। लेकिन जापान के आओकिगाहारा जंगल की कहानी तो एकदम ही अलग है। माउंट फूजी की तलहटी वाला जंगल है ना? हाँ, वही करीब 13.5 वर्ग मील में फैला है ये। और वहाँ का सन्नाटा सुकून नहीं देता बल्कि एक अजीब सी बेचैनी और खौफ पैदा कर देता है इंसान के अंदर। और मजे की बात यह है कि इसका कारण केवल इस जंगल का बहुत ज्यादा घना होना नहीं है। अच्छा, तो फिर असली कारण क्या है? अगर हम इसे व्यापक नजरिए से देखें तो इस जंगल के नीचे छिपी जमीन की संरचना इसका असली कारण है। आओकिगाहारा की जो जमीन है वो कोई आम मिट्टी नहीं है। तो वो क्या है? वो पूरी तरह से ज्वालामुखी लावा चट्टानों से बनी है। देखो, जब लावा बहुत तेजी से ठंडा होता है ना, हाँ। तो उसके अंदर गैस के बुलबुले फंस जाते हैं। अरे हाँ, जिससे चट्टानों में छोटे छोटे बहुत सारे छिद्र बन जाते हैं। बिल्कुल सही, अनगिनत छिद्र। हाँ, और वो छिद्र आवाज को सोख लेते हैं। तो ये अनिवार्य रूप से प्रकृति का अपना एक नॉइज कैंसलिंग हेडफोन है। हाँ, आप इसे नॉइज कैंसलिंग हेडफोन कह सकती हैं। मतलब जैसे किसी रिकॉर्डिंग स्टूडियो की दीवारों पर वो अकॉस्टिक फोम लगा होता है ना, हाँ। जो आवाज को गूंजने से रोकता है। एकदम सटीक तुलना है ये छिद्र वाली लावा चट्टानें और ऊपर मौजूद वो घने पेड़, ये सब मिलकर हर तरह की ध्वनि तरंगों को सोख लेते हैं। तो यही कारण है कि भारी बारिश में भी वहाँ पानी के गिरने की वैसी आवाज नहीं आती जैसी आम जंगलों में आती है। हाँ। आओकिगाहारा में सन्नाटा एक भौतिक और भौगोलिक प्रक्रिया का ही परिणाम है। ये पूरी तरह से आवाज का अवशोषण है। लेकिन दुनिया में सन्नाटे का एक और चरम रूप भी है। दूसरा रूप? वो क्या है? वो किसी चीज के अवशोषण से नहीं बनता, बल्कि पूर्ण संवेदी अभाव से पैदा होता है, जिसे अंग्रेजी में सेंसरी डिप्रिवेशन कहते हैं। ओह, क्या हम कैलिफोर्निया की डेथ वैली की बात कर रहे हैं? बिल्कुल, डेथ वैलीज का दुनिया में सबसे बड़ा उदाहरण है। लेकिन यहाँ एक सवाल उठता है मेरे दिमाग में। डेथ वैली तो एक रेगिस्तान है ना? हाँ। और रेगिस्तान तो वैसे भी शांति होते हैं। हाँ, ये एक बहुत ही प्रासंगिक सवाल है। तो फिर डेथ वैली के सन्नाटे में ऐसा क्या खास है जो इसे इतना खौफनाक बना देता है? देखो, आम रेगिस्तानों में हवा की आवाज या रेत के खिसकने की कुछ तो ध्वनि होती ही है, लेकिन डेथ वैली के जो मेस्क्वाइट फ्लैट रेत के टीले हैं, वहां जब हवा बिल्कुल रुक जाती है तो पूर्ण शून्यता छा जाती है। मतलब एकदम सन्नाटा, पिन ड्रॉप साइलेंस। पिन ड्रॉप से भी भयंकर। उत्तरी अमेरिका का ये सबसे निचला और सबसे सूखा हिस्सा है। हवा में नमी का नामो निशान नहीं होता और तापमान 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। बाप रे, 50 डिग्री? हाँ, और नमी की कमी के कारण ध्वनि तरंगों को यात्रा करने का कोई माध्यम ही नहीं मिल पाता। सन्नाटा इतना गहरा हो जाता है कि इंसान सचमुच अपने ही शरीर के भीतर खून के दौड़ने की आवाज सुन सकता है। अपने दिल की धड़कन और खून की आवाज, ये तो सच में रोंगटे खड़े कर देने वाला अनुभव होगा। बिल्कुल। और आसपास सफेद हेक्सागोनल आकार में दरके हुए नमक के मैदान होते हैं, ऊपर गहरा नीला आसमान। ये सब इंसान को महसूस कराता है कि वो पृथ्वी पर है ही नहीं, किसी दूसरे ग्रह पर आ गया है। सच में बहुत ही अवास्तविक। एक तरफ आवाज को सोखने वाला जंगल है और दूसरी तरफ आवाज पैदा होने का माध्यम ही छीन लेने वाला रेगिस्तान। लेकिन सन्नाटे का एक तीसरा रूप भी है दुनिया में। अच्छा, अब ये कौन सा रूप है? जिसका विज्ञान या भूगोल से उतना लेना देना नहीं है जितना कि मानव इतिहास से है। मुझे लगता है मैं समझ रही हूँ। क्या हम चिली के ईस्टर आइलैंड की बात कर रहे हैं? एकदम सही। ईस्टर आइलैंड की शांति बहुत ही अलग किस्म की है। हाँ, मैंने इसके बारे में सुना है। वहाँ की शांति डरावनी मानी जाती है। यहाँ सबसे आकर्षक बात यह है
कि ईस्टर आइलैंड के मातावेरी हवाई अड्डे पर उतरते जो एक भारीपन महसूस होता है ना, वो विशुद्ध रूप से मनोवैज्ञानिक है। और सिर्फ खड़ी हुई नहीं, जमीन में आधी दबी हुई सैकड़ों अधूरी मूर्तियां भी तो हैं वहाँ। ऐसा लगता है जैसे किसी दिग्गजों के निर्माण स्थल में काम चल रहा था। हाँ, और अचानक कोई अलार्म बजा हो और सब लोग अपना काम अधूरा छोड़कर हमेशा के लिए गायब हो गए हों। यही वो विरोधाभास है जो उस शांति को डरावना बनाता है ना? बिल्कुल। मानव मस्तिष्क ऐसी विशाल संरचनाओं के आसपास गतिविधि, शोर और जीवन की उम्मीद करता है, जैसे कोई शहर या गांव हो आसपास। हाँ, और एना केना बीच की सफेद रेत और शांत समुद्र के किनारे जब वो शोर नहीं मिलता, तो वो जो अनुपस्थिति है वो एक भारी खामोशी में बदल जाती है। तो अनिवार्य रूप से ये एक नष्ट हो चुकी सभ्यता का सन्नाटा है। बिल्कुल सही कहा। खैर, सन्नाटे और खालीपन का ये एहसास केवल जमीन तक सीमित नहीं है। यहाँ से हमारे चर्चा और भी ज्यादा दिलचस्प हो जाती है। क्योंकि अब हम पानी की तरफ बढ़ रहे हैं। हाँ, पानी, जिसे हर जगह जीवन का पर्याय माना जाता है। लेकिन कैलिफोर्निया की मोनो लेक को देखकर तो ये धारणा पूरी तरह टूटी जाती है। मोनो लेक, ये एक बहुत ही बेहतरीन उदाहरण है। ये झील एकदम शीशे जैसी शांत और गहरी नीली दिखती है, देखने में बहुत खूबसूरत है। लेकिन इसका पानी आम पानी नहीं है। ये समुद्र से 2 से 3 गुना ज्यादा खारा है। 3 गुना ज्यादा खारा? बाप रे। हाँ, और इसी खारेपन के कारण मोनो लेक के भीतर एक बहुत ही अनोखी रासायनिक प्रक्रिया चलती रहती है। मैंने उन अजीबोगरीब खंभों की तस्वीरें देखी हैं जो पानी से बाहर निकले रहते हैं। हाँ, उन्हें टूफा टावर्स कहते हैं। दरअसल इस झील के पानी में कार्बोनेट की मात्रा बहुत अधिक होती है। अच्छा, तो फिर ये टावर्स बनते कैसे हैं? देखो, जब जमीन के नीचे से कैल्शियम से भरपूर मीठे पानी के झरने इस खारे पानी की झील में आकर मिलते हैं, हाँ, तो कैल्शियम और कार्बोनेट के बीच तुरंत एक रासायनिक प्रतिक्रिया होती है। यानी कैल्शियम और कार्बोनेट मिल जाते हैं। हाँ, और इसके नतीजे में चूना पत्थर, जिसे हम लाइमस्टोन कहते हैं, वो पानी से अलग होकर ठोस रूप लेने लगता है। तो यही वो प्रक्रिया है जो उन रहस्यमयी टूफा टावर्स का निर्माण करती है। बिल्कुल। पानी की सतह से ऊपर निकले हुए ये सफेद खंभे बिल्कुल किसी परित्यक्त परिकथा के महल जैसे दिखते हैं। हाँ, मैंने देखा है। और मुझे ये भी पता चला है कि जब झील का जलस्तर कम हुआ था, तब जाके प्रकृति की ये जो अंडर वाटर सीमेंट फैक्ट्री है, ये दुनिया के सामने आई थी। सही का, अंडर वाटर सीमेंट फैक्ट्री बहुत अच्छी एनालॉजी है। और वहाँ हवा में हमेशा तैरती हुई सल्फर की गंध आती रहती है। उफ, सल्फर की गंध, ये तो इस नज़ारे को और भी एलियन बना देती होगी। हाँ, मोनो लेक की केमिस्ट्री अद्भुत है, लेकिन तंजानिया की लेक नेट्रॉन तो पानी के रासायनिक नियमों को एक अलग ही चरम स्तर पर ले जाती है। लेक नेट्रॉन? ओह, वो जो लाल रंग की दिखती है। हाँ, जब इस झील को देखा जाता है तो ये गहरे लाल, गुलाबी और एकदम ज्वलंत नारंगी रंग की एक विशाल ऑयल पेंटिंग जैसी दिखती है। देखने में तो बहुत सुंदर लगती होगी। सुंदरता तो है, लेकिन ये सुंदरता एक भयानक जाल है। इस पानी का पीएच स्तर 10.5 से 12 के बीच होता है। 10.5 से 12? मतलब अगर सीधी भाषा में कहा जाए तो ये झील अनिवार्य रूप से ब्लीच या अमोनिया से भरी एक विशाल वॉशिंग मशीन है। हाँ, बिल्कुल। ये इतना क्षारीय है कि अगर पानी को छुआ जाए तो वो साबुन जैसा चिकना महसूस होगा। चिकना? लेकिन फिर अगले ही पल वो त्वचा को बुरी तरह जला देगा, है ना? एग्जैक्टली। ये किसी भी आम जीव के लिए मौत का कुआं होना चाहिए। लेकिन मैंने तो सुना है कि वहाँ लाखों की संख्या में फ्लेमिंगो पक्षी आते हैं। तो ये कैसे संभव है कि वो पक्षी न सिर्फ आते हैं बल्कि वहीं अपना घर भी बनाते हैं? यही तो प्रकृति के अनुकूलन यानी इवोल्यूशन का सबसे शानदार उदाहरण है। अच्छा, तो वो जलते क्यों नहीं है? इन पक्षियों की शारीरिक संरचना लाखों सालों में इस जानलेवा पानी के हिसाब से खुद को ढाल चुकी है। इनकी टांगों पर एक खास तरह की सख्त और सींगदार त्वचा विकसित हो गई है। ओह, सींगदार त्वचा। हाँ, जो इन्हें इस खतरनाक क्षारीय पानी से जलने से बचाती है। मतलब ये तो ऐसा हुआ कि प्रकृति ने उन्हें केमिकल सूट पहनाकर भेजा है। हाँ। हाँ, बिल्कुल सही, केमिकल सूट। और इसका सबसे बड़ा फायदा क्या है पता है? क्या? कि झील का ये जानलेवा कीचड़ उनके लिए एक प्राकृतिक किले का काम करता है। लकड़बग्घे या अन्य कोई भी शिकारी जानवर इस पानी में कदम रखने की हिम्मत ही नहीं कर सकता। वही इन पक्षियों के लिए दुनिया का सबसे सुरक्षित सुरक्षा घेरा बन जाता है। यही तो प्रकृति का जादू है। और रसायन विज्ञान और पानी का ये मिलन कनाडा की स्पॉटेड लेक में भी एक अलग ही रूप में दिखाई देता है।
स्पॉटेड लेक, जहाँ पानी पर धब्बे बन जाते हैं। हाँ, वहाँ गर्मियों में जब पानी वाष्पित होता है तो झील के ऊपर मैग्नीशियम सल्फेट, कैल्शियम और अन्य खनिजों की परतें विशाल रंग बिरंगे धब्बे के रूप में दिखाई देने लगती हैं। वो तस्वीरें बहुत ही अवास्तविक लगती हैं, जैसे किसी ने झील पर पोल्का डॉट्स बना दिए हों। बिल्कुल। और दिलचस्प बात यह है कि स्पॉटेड लेक के पानी में मौजूद इन्हीं चरम खनिजों को स्थानीय स्वदेशी लोग बहुत पवित्र और औषधीय मानते हैं। यानी जो रसायन विज्ञान साधारण आंखों को खतरनाक लग सकता है, वो असल में पीढ़ियों से उपचार का काम कर रहा है। हाँ, एकदम सही। खैर, खनिजों और रंगों की बात हो ही रही है, तो पेरू के विनिकुंका को हम कैसे भूल सकते हैं? जिसे रेनबो माउंटेन कहा जाता है। हाँ, रेनबो माउंटेन। ये कोई आम पहाड़ नहीं है। इसकी ढलानें लाल, गुलाबी, हरे और पीले रंगों की लंबी धारियों से सजी हुई है। और ये रंग आए कहाँ से? लाल मिट्टी, कैल्शियम कार्बोनेट और अलग-अलग खनिजों के ऑक्सीकरण ने इस पहाड़ को एक कैनवस बना दिया है। बिल्कुल। लेकिन जो चीज मुझे सबसे ज्यादा हैरान करती है वो ये है कि इतने विशाल और चमकीले रंग वाला ये पहाड़ 2013 तक दुनिया की नजरों से पूरी तरह छिपा हुआ था। हाँ, और इसका कारण ये है कि ये सदियों से बर्फ की एक बहुत ही मोटी चादर से ढका हुआ था। तो ये बर्फ पिघली कैसे? ग्लोबल वार्मिंग। हाँ, जब जलवायु परिवर्तन के कारण तापमान बढ़ा और बर्फ पिघली, तब जाकर इसके असली रंग दुनिया के सामने आए। मतलब प्रकृति ने अपना एक राज खोल दिया। हाँ, और यहाँ की एक और खासियत यह है कि अत्यधिक ऊंचाई के कारण यहाँ हवा का घनत्व बहुत तेजी से बदलता है। लेकिन विनिकुंका के इस उदाहरण से मेरे दिमाग में एक और सवाल आता है। बताइए। यहाँ तो बर्फ पिघलने से प्रकृति का छिपा हुआ रूप सामने आ गया, जो कि एक तरह से प्राकृतिक चक्र ही है, भले ही जलवायु परिवर्तन ने उसे तेज कर दिया हो। पर क्या हर बार ये अजूबे प्राकृतिक चक्र का ही परिणाम होते हैं? नेवादा का फ्लाई गीजर तो कुछ और ही कहानी बयां करता है। अरे हाँ, फ्लाई गीजर। ये तो प्रकृति और इंसान की गलती के टकराव का सबसे बेहतरीन नतीजा है। हाँ, मैंने पढ़ा था कि किसी कंपनी ने वहाँ कुछ खुदाई की थी। सही पढ़ा था। 1964 में एक ऊर्जा कंपनी ने वहाँ भूतापीय परीक्षण के लिए एक कुआं खोदा था। और फिर? लेकिन काम खत्म होने के बाद वे उस कुएं को ठीक से सील नहीं कर पाए। ओ, यानी ये कोई प्राकृतिक चमत्कार नहीं बल्कि एक भारी इंसानी दुर्घटना है। बिल्कुल। जमीन के नीचे मौजूद उबलते पानी के भारी दबाव में उस कमजोर सील को तोड़ दिया और बाहर निकलने का अपना रास्ता बना लिया। पानी का दबाव तो वैसे भी बहुत ताकतवर होता है। हाँ, और सिर्फ पानी ही बाहर नहीं आया, पानी के साथ भारी मात्रा में घुले हुए खनिज भी सतह पर आने लगे। और समय के साथ वे खनिज जमा होकर उन विचित्र मीनार जैसी संरचनाओं में बदल गए होंगे। एकदम सही। लेकिन जो चीज इसे किसी फैंटेसी फिल्म के मशरूम टीले जैसा बनाती है वो इसका आकार नहीं बल्कि इसके रंग हैं। चमकदार हरा, लाल और नारंगी रंग है ना? हाँ, और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये रंग किसी खनिज के नहीं है। सच में? तो फिर ये रंग किस चीज के हैं? ये कमाल है थर्मोफिलिक शैवाल का। थर्मोफिलिक शैवाल, ये क्या होता है? ये वो सूक्ष्म जीव हैं जो उबलते हुए पानी और अत्यधिक तापमान में पनपने के लिए ही बने हैं। अच्छा, मतलब इन्हें गर्मी पसंद है? बहुत ज्यादा। वे खुद को सूरज की विकिरण और अत्यधिक गर्मी से बचाने के लिए अलग अलग तरह के पिगमेंट या रंग पैदा करते हैं। ओह, तो इंसान की एक गलती ने इन चरम जीवों को पनपने का एक आदर्श माहौल दे दिया। हाँ, और प्रकृति ने इंसान की उस गलती को अपनी कलाकारी से ढक दिया। बहुत ही खूबसूरत तरीके से ढका। वैसे गर्म पानी के स्रोतों की बात चली रही है तो न्यूजीलैंड का शैंपेन पूल भी एक अद्भुत भूतापीय घटना है। शैंपेन पूल, नाम तो बहुत ही फैंसी है। हाँ, ये करीब 900 साल पहले एक विस्फोट से बना था। इस 65 मीटर चौड़े क्रेटर से लगातार कार्बन डाइऑक्साइड के बुलबुले निकलते रहते हैं। अच्छा, इसीलिए इसका नाम शैंपेन पूल है। हाँ। बिल्कुल एक शैंपेन के ग्लास की तरह बुलबुले। बिल्कुल। और फिर ये पानी बहकर आर्टिस्ट पैलेट नाम की जगह तक जाता है, जहाँ सल्फर के जमाव ने पूरी जमीन को चमकीला पीला कर दिया है। प्रकृति सच में सबसे बड़ी कलाकार है। पानी और रसायनों के इस खेल से आगे बढ़कर अगर हम विपरीत तत्वों की बात करें तो प्रकृति अक्सर उन चीजों को एक साथ ला खड़ा करती है जो एक दूसरे को नष्ट करने के लिए जानी जाती हैं। आपका मतलब आग और पानी से है? एकदम सही। जैसे कि न्यूयॉर्क के शेल क्रीक पार्क का इटर्नल फ्लेम फॉल्स। ओह हाँ, ये जगह तो बहुत ही रहस्यमयी लगती है।
है ना? घने जंगल के बीच एक 9 मीटर ऊंचा झरना गिरता है और वहां हवा में गंधक की हल्की सी महक आती है। और फिर गिरते हुए पानी के पर्दे के ठीक पीछे चट्टान की एक छोटी सी दरार में एक सुनहरी नारंगी आग लगातार जलती रहती है। पानी की फुहारें उस पर गिरती हैं लेकिन वो बुझती नहीं। बिल्कुल नहीं बुझती। देखने वाले को ये किसी प्राचीन जादू जैसा लगता है। जादू तो लगता है, लेकिन अगर हम इसके पीछे के विज्ञान को समझें तो ये पूरी तरह से जियोलॉजी यानी भूविज्ञान का खेल है। वो कैसे? उस चट्टान के नीचे प्राकृतिक गैस का एक बहुत बड़ा भंडार है और दरारों के माध्यम से ईथेन, प्रोपेन और मीथेन गैस का लगातार रिसाव हो रहा है। अच्छा, तो गैस लीक हो रही है। लेकिन मजे की बात ये है कि वैज्ञानिकों के अनुसार वहाँ की चट्टानें इतनी गर्म नहीं है कि वो अपने आप उस गैस को सुलगा सके। हाँ, ये एक बड़ा सवाल था कि आग लगी कैसे। तो माना जाता है कि किसी न किसी बिंदु पर शायद किसी बिजली गिरने से या इंसान द्वारा उस गैस को आग दी गई होगी। और क्योंकि गैस का रिसाव निरंतर हो रहा है तो आग लगातार जलती रहती है। हालांकि मैंने सुना है कि तेज हवा या पानी के बहुत बड़े छींटों से कभी-कभी वो आग बुझ भी जाती है। हाँ, ऐसा होता है। इसीलिए वहां जाने वाले ट्रैकर्स को हमेशा अपनी जेब में एक लाइटर रखने की सलाह दी जाती है। हाँ, ताकि उम्मीद फिर से जगाया जा सके। बिल्कुल। आग और पानी के इस मिलन की तरह ही प्रकाश और अंधेरे का भी एक बहुत ही शानदार विरोधाभास मौजूद है। प्रकाश और अंधेरा। क्या हम एरिज़ोना के एंटीलोप कैनियन की बात कर रहे हैं? एकदम सही पकड़ा। एंटीलोप कैनियन। फ्लैश फ्लड यानी अचानक आने वाली बाढ़ के पानी ने वहां के बलुआ पत्थर को सदियों तक काट काट कर इन संकरी घाटियों का निर्माण किया है। और इसकी संरचना प्रकाश के साथ सच में एक अद्भुत खेल खेलती है। हाँ, इसे 2 हिस्सों में बांटा गया है और दोनों के आकार बिल्कुल अलग हैं। एक अपर कैनियन है और एक लोअर, है ना? हाँ, जो अपर कैनियन है वो अंग्रेजी के कैपिटल ए के आकार का है, मतलब ऊपर से संकरा और नीचे से चौड़ा। अच्छा, तो ऊपर से संकरा होने के कारण रोशनी बहुत मुश्किल से अंदर आ पाती होगी। बिल्कुल। पहाड़ की चोटियां ऊपर से एक दूसरे के इतने करीब हैं कि वहां हमेशा एक रहस्यमयी अंधेरा छाया रहता है। लेकिन नीचे का रास्ता सपाट है, जिससे वहां चलना आसान होता होगा। हाँ, अपर कैनियन में चलना काफी आसान है, लेकिन इसके ठीक विपरीत है लोअर कैनियन। वो कैसा है? ये अंग्रेजी के अक्षर वी के आकार का है, ऊपर से खुला हुआ है, इसलिए सूर्य की रोशनी एकदम सीधे अंदर आती है। ओह, तो वहाँ बहुत उजाला रहता होगा। बहुत ज्यादा। और ये रोशनी जब बलुआ पत्थर की लहरदार दीवारों से टकराती है तो पूरी घाटी जीवंत नारंगी, लाल और बैंगनी रंगों से दमक उठती है। वो तस्वीरें तो मैंने देखी हैं, बहुत ही जादुई लगती हैं। लेकिन विडंबना देखिए, जहाँ रोशनी सबसे अच्छी है वहाँ नीचे का रास्ता बेहद संकरा और चलने में बहुत ही मुश्किल है। तो आखिर इन सबका मतलब क्या है? क्या प्रकृति हमें ये संदेश दे रही है कि सबसे अद्भुत और खूबसूरत जगहों तक पहुंचना हमेशा शारीरिक या मानसिक रूप से चुनौतीपूर्ण ही होगा? ये एक दिलचस्प नजरिया है सोचने का। जैसे अगर एरिज़ोना के ही एक और अजूबे द वेव को देखा जाए तो वहां पहुंचना भी तो दुनिया के सबसे मुश्किल कामों में से एक माना जाता है। हाँ, द वेव। उसकी जो लहरदार एकदम रेशम के रिबन जैसी चट्टानें हैं वो बहुत ही नाजुक हैं। लेकिन वहाँ चुनौती कोई खराब रास्ता या गहरी खाई नहीं है ना? नहीं, वहाँ असली चुनौती इंसानों द्वारा बनाया गया संरक्षण का नियम है। मैंने लॉटरी सिस्टम के बारे में सुना है। हाँ, इन चट्टानों को टूटने से बचाने के लिए एक बहुत सख्त लॉटरी सिस्टम लागू किया गया है। एक दिन में केवल 64 लोगों को ही वहाँ जाने की अनुमति मिलती है। सिर्फ 64? पूरी दुनिया से? हाँ, सिर्फ 64। और अगर किसी को लॉटरी मिल भी जाए तो वहां तक पहुंचने के लिए कोई स्पष्ट पगडंडी या रास्ता नहीं है। तो लोग जाते कैसे? भयंकर गर्मी में, जहां तापमान खतरनाक स्तर तक पहुंच सकता है, केवल जीपीएस और दिशा निर्देशों के सहारे नेविगेट करना पड़ता है। बाप रे! यानी प्रकृति के उस अनोखे रूप को देखने के लिए किस्मत और सहन शक्ति दोनों का कड़ा इम्तिहान देना पड़ता है। बिल्कुल। ये सच है कि कई असाधारण जगहों की सुरक्षा के लिए कठोर नियम हैं या वे भौगोलिक रूप से बहुत ही दुर्गम हैं, लेकिन ये नियम हर जगह लागू नहीं होता। अच्छा, तो प्रकृति हमेशा इतनी कठोर नहीं होती? नहीं, बिल्कुल नहीं। दक्षिण कोरिया का जेजू द्वीप एक ऐसा उदाहरण है जहां असाधारण दृश्य बहुत ही सुलभता से उपलब्ध हैं। ओह, जेजू आइलैंड। हाँ, वहाँ का जोंगबैंग झरना बहुत मशहूर है। एकदम सही।
जोंगबैंग झरना पूरे एशिया का एकमात्र ऐसा झरना है जो पहाड़ों या नदियों में नहीं बल्कि सीधे समुद्र में गिरता है। सीधे समुद्र में, बिना किसी नदी के? हाँ, एक विलुप्त ज्वालामुखी के किनारे खड़े होकर बिना किसी लॉटरी या बिना किसी खतरनाक ट्रैकिंग के इंसान नीले पारदर्शी समुद्र और सफेद रेत के बीच सीधे समुद्र में गिरते पानी को देख सकता है। ये तो बहुत ही अद्भुत और आसान अनुभव है। हाँ, यहाँ केवल मौसम का ध्यान रखना होता है ताकि गर्मियों के तूफानों से बचा जा सके। बाकी वहाँ पहुँचना बहुत सुलभ है। तो अगर आज के इस पूरे गहन विश्लेषण को समेटा जाए तो एक बात शीशे की तरह साफ हो जाती है। वो क्या? कि ये दुनिया और इसकी प्रकृति हमारी समझ की जो एक नियम पुस्तिका है ना, उससे कहीं ज्यादा विद्रोही और लचीली है। बिल्कुल सही कहा। चाहे वो लेक नेट्रॉन जैसी अमोनिया से भरी झील हो जो इवोल्यूशन के कारण जीवन का रक्षक बन जाती है, या फ्लाई गीजर जैसे उबलते हुए फव्वारे जो इंसान की एक गलती के कारण पनप गए। हाँ, या फिर डेथ वैली का वो सन्नाटा जो सुनने की क्षमता को ही सुन कर दे, और इटर्नल फ्लेम की वो आग जो पानी की फुहारों के बीच भी जिंदा रहती है। तो इसीलिए ऐसी जगहों के बारे में जानना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। ये जानकारी केवल सामान्य ज्ञान बढ़ाने के लिए नहीं है। मैं पूरी तरह सहमत हूँ। ये दुनिया को देखने के हमारे नजरिए को विस्तृत करती है। हाँ, ये इस बात का एहसास कराती है कि आम जीवन में जो हम एक सामान्य और सुरक्षित वातावरण देखते हैं ना, जैसे हरे पेड़, नीली झीलें, बहती हवा, वो वास्तविकता का सिर्फ एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है।